of an ecosystem, growth of an ecosystem, or evolution of an ecosystem from pioneer community to pioneer community to climax climax, pioneer community to, yes, which community? Climax community, ecological succession. Understood? Clear? What is the definition? I said that under the given circumstances, growth of an ecosystem. इसका मतलब भी है, मैंने क्या बोला, ecological succession, meaning क्या है? यदि आप लोग सोचते हो ये बहुत बड़ा नया वर्ड है, इट्स नॉट एन न्यू वर्ड, इट इज सिंपली टॉकिंग अबाउट डेवलपमेंट ऑफ एन इकोसिस्टम, डेवलपमेंट ऑफ एन, यदि आप ये समझ जाएंगे देन ऑटोमेटिकली यू कैन अंडरस्टैंड व्हाट इज इकोलॉजिकल सक्सेशन. यस और नॉट? क्या हुआ? हाँ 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 बिल्कुल कन्वर्ट हो सकते हैं. इट डिपेंड्स अपॉन द व्हाट इज एन प्लेट टेक्टोनिक एंड ऑल ओवर द पीरियड, क्लाइमेटिक कंडीशन. And then everywhere, again then peninsular India come into what is an ice age. Again there will be an, what is an, sab finish ho jayenge. Clear? So it will become unfavorable condition. In those unfavorable condition, again there is an coming of what? New. Rate of growth kiski jyada hoga? एलिमिनेट कोई ऐसा नहीं होता, इट इज एन ए पासिंग थ्रू स्टेजेस, मतलब ऐसे ऐसे स्टेजेस होते जाते हैं. और यहाँ पर इसके केस में क्या है, बेस्ट सॉइल, और इसके केस में क्या है, व्हाट इज एन बैड क्वालिटी सॉइल, ज्यादातर रॉक स्ट्रक्चर, एनवायरमेंट इज नॉट फेवरेबल एंड ऑल, तो ये कभी भी डेवलप्ड हो ही नहीं सकता. यू नो दैट हम लोग भी स्लोली एंड स्लोली वी हैव बीन कमिंग टू दिस काइंड ऑफ सिचुएशन. So, हम लोग कैसे थे, what kind of होमो हैबिलिस, होमो इरेक्टस, नियंडरथलाइट्स, एंड देन होमो सेपियंस, एंड देन क्या बात है, हम लोग आ गए नहीं. सो आई सेड, मैं मजे करते रहता हूं, सो आई सेड दैट शैल आई रिमूव, ये सारा लाइन में मजे नहीं है, समझ लो, ये ग्रोथ ऑफ sequence of the growth of what is an human evolution, ecological succession. It is clear. What is autogenic? What is autogenic? मैं suddenly पूछता हूँ तो क्या आपका RAM crash करने लग जाता है? Autogenic में क्या होता है? One species replaced by the better species. Simple. And then in the allogenic, one species replaced by the other species after the flood, fire and all. Understood? After that, eco, ecotone. I said, if I am talking about tropical, moist, deciduous forest in Bengal, which forest? If you see, there is an kind of, what is an Bengal mein 100 to 150 centimeter rainfall takes place, and moist deciduous ke liye kya hona chahiye, 100 to 200 centimeter rainfall. Kal ye sab aap dekhenge. So moist kab banega, just tell me, moist forest ke liye what should be the rainfall? 100 to 100 to, and it is famous for, in India famous for teak, famous for, ये कल की क्लास में ऐसा नहीं होंगे, फेमस फॉर टी एंड फॉलोड बाय साल, बैम्बू एंड ऑल, बट फेमस फॉर विच, टी. आई सेड दैट 100 to 200, और ये कहां हो रहा है, यस टेल मी, यहां पे दिख रहा है, और यहीं पर क्या दिख रहा है आपको, मैंग्रोव फॉरेस्ट, यहां पे क्या है, ओशियन सी वाटर, एंड देयर इज अ रिवर गंगा वाटर, यस, एंड विच वाटर बिकम्स ब्रैकिस वाटर, विच वाटर,
एंड इन सच वाटर द ग्रोथ ऑफ व्हाट इज इन वन व्हिच आई सेड दैट स्पेसिस फेमस ट्री सुंदरी ट्री एंड ऑन द बेसिस ऑफ इट्स नेम बिकम व्हाट सुंदरवन इट्स नेम बिकम सुंदरवन अंडरस्टूड सो आपको दिख रहा है देयर इज इन अ व्हाट दिस इज एन नन एज एन व्हाट ट्रांजिशन जोन आई सेड दैट So ecotonism, I said that it is in a transition zone between two different types of vegetation. It's an I said that ecotonism is in a what? Transition zone between two different types of vegetation. Transition zone between two different types of vegetation. Ecotone. Understood? इसका मतलब है कि there is in a some different characteristics here and different characteristics here. Yes or not? Therefore, two different types of vegetation. यहां पर कैसा होगा Fresh water and यहां पर क्या दिख रहा है Yes, tell me. Brackish water. दोनों अलग अलग है Yes or not? Everyone has their what is an adaptation in the different. This tree cannot adapt this condition and this tree cannot adapt this condition. तो ये कौन सा हो गया Transition zone become what? Zone of tension. Yes or not? दोनों में इसके बीच वाले में क्या होगा There will be in a what? He will try to, he cannot sustain, cannot what is an adapt this situation, he cannot adapt this situation. तो यहां पे जो भी ग्रोथ ऑफ वेजिटेशन होगा इट विल ग्रो अंडर द विच टेंशन सॉरी दे विल ग्रो अंडर द टेंशन अंडरस्टूड सो इकोटोन इज नोन एज यस टेल मी इकोटोन इज इन व्हाट इट इज इन द ट्रांजिशन जोन बिटवीन द टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेजिटेशन एंड देन आई कैन से दैट इट इज इन नन एज व्हाट इज इन यस टेल मी जोन ऑफ टेंशन अच्छा ये मुझे बताना जोन ऑफ टेंशन कहां होगा आई विल गिव एन एग्जांपल This is in a forest and there is in a tropical forest, tropical dry forest, dry deciduous or yeh hai desert. Clear? Which forest I said that? And this side is desert. Yahan pe iske beech mein koi grow hoga, that is in a something. Clear? Another I am talking about tropical moist deciduous forest and then mangrove forest. So, dono mein sabse jyada tension kidhar hoga? Again I said that. एक तरफ हमने क्या बोला ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट एंड देन देयर इज एन आई सेड दैट यस टेल मी आई सेड दैट डेजर्ट देन वन साइड आई सेड दैट ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट एंड देन आई सेड दोनों में किसमें सबसे ज्यादा टेंशन होगा फर्स्ट और सेकेंड Clear? And which where the ecotone is in a wider area in which region ecotone will be wider in which ecotone will be narrow and in which ecotone will be what is in a wider yes iske beech mein kya hoga it is in a yahan pe inke beech mein growth karne ke liye kya hai the growth of what is in a there will be the climate condition is not supporting So there is in a desert and here it is in a climatic condition. Just yahan se there is in a climatic condition, rainfall are all supporting. Iske baad turat uske baad kya jayega? Another forest jo aagya. So ecotone, achha main if we jaun, tundra mein ecotone will be large or less? Wide or less? Wide hoga ya narrow hoga? Abhi main tumhara example puchta hun. In the evergreen forest mein, ecotone ट्रांजिशन जोन विल बी नैरो और वाइड इन द टूंडा के आसपास जाएंगे तो वहां पर आइडिया मिल रहा है मैं क्या कह रहा हूं आई सेड दैट ट्रांजिशन जोन यहां पे वेजिटेशन है नहीं एनिमल्स नहीं है इस साइड एनिमल्स वेरी लेस एंड वेजिटेशन सो देर इज अ ट्रांजिशन जोन देयर ग्रोथ एंड देयर ग्रोथ वेरी लेस तो ऑटोमेटिकली इकोटोन विल बी वॉट इज इन वाइडर Yes, and यहां पर बोल रहा है कि मैं भी ग्रो कर जाऊं वो बोल रहा है कि मैं भी ग्रो कर जाऊं आई नीड टू वट इज कम इन टू दिस एरिया एंड आई नीड टू कम एंड देयरफॉर इस चक्कर में क्या होता है इस चक्कर में यहां पर
यहां पर विच स्पेसिस विल ग्रो पर्टिकुलर विच कैन ग्रो इन वॉट यस ही विल गेट द एज इफेक्ट हु हैज अ लिटिल हु कैन सर्वाइव इन द वॉट सेलिनिटी यस आर नॉट हु कैन सर्वाइव इन द सेलिनिटी लिटिल सो ही विल गेट द एज इफेक्ट फ्रॉम दिस साइड एंड ही विल गेट वॉट इज जहां पे फ्रेश वाटर होगा तो ही विल गेट द एज इफेक्ट ऑफ इट तो स्लोली एंड स्लोली वॉट इज द बाउंड्री ऑफ वॉट इज एज अलॉन्ग द बाउंड्री ऑफ ए पर्टिकुलर इको सिस्टम और वेजिटेशन बाउंड्री ऑफ पर्टिकुलर इको सिस्टम और वेजिटेशन विल प्रोवाइड वॉट एज इफेक्ट वॉट इट विल प्रोवाइड टू द पर्टिकुलर ग्रोथ ऑफ वेजिटेशन And this particular, what is in a boundary of ecosystem, or I said that, what is in a vegetation will provide the age effect to their own kind of it. Lekin yahan pe new types of vegetation will grow. Understood? Lekin kyunki isme thodi si salinity bhi aayegi. But character will be similar to, thoda sa bada dekho, bade mein maine kya bola? It is like this. There is in a moist, deciduous forest. तो यहां पे कैसा फॉरेस्ट ग्रो करेगा यस टेल मी लिटिल विच इज हैविंग अ फ्रेश वाटर यस एंड यहां पर देर इज एन व्हाट आई सेड दैट विच फॉरेस्ट मैनग्रोव एंड मैनग्रोव फॉरेस्ट में इफ आई से दैट देर इज अ सलाइन बेस्ड ब्रैकिश वाटर तो यहां पर फेवरेबल कौन से होंगे लिटिल हु कैन सर्वाइव इन द लिटिल सलाइन यस एंड यहां पर कौन फेवरेबल होंगे अंडरस्टूड तो ये आपस में एज इफेक्ट ले लेकर क्या कर रहे हैं दे आर व्हाट इज ना एज इफेक्ट ले लेकर दे आर ग्रोइंग एंड दिस इज द जोन ऑफ टेंशन तो एज इफेक्ट एंड अनदर वर्ड आई सेड दैट जोन ऑफ टेंशन वैसे तो इकोटोन आई सेड दैट इट इज अ सिंपल डेफिनेशन एंड इट इज अ ट्रांजिशन जोन बिटवीन टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेजिटेशन एंड इट विल बी वाइडर इन द रीजन वेयर देन व्हाट फेवरेबल कंडीशन फॉर द ग्रोथ ऑफ अनफेवरेबल कंडीशन फॉर द ग्रोथ ऑफ वेजिटेशन And it is narrow where it is what? Favorable condition for the growth of. So write down that. Ecotone will be. I said that. Ecotone kya hoga? Ecotone will be wider. In the region. Where there is an unfavorable. Climatic condition for the growth of vegetation line kya bola maine For the growth of vegetation. And it will be narrow. Where there is favorable condition. For the growth of vegetation. Ecotone has been characterized with two important character zone of tension and which one I said edge effect अब मैं यदि बोलूं इकोटोन लिसन मी केयरफुली आपको यू हैव टू से फॉल्स एंड ट्रू इकोटोन बिटवीन टैगा एंड टुंड्रा इज प्रोवाइडिंग मोर जोन ऑफ टेंशन देन इकोटोन लाइज बिटवीन एवरग्रीन फॉरेस्ट एंड ट्रॉपिकल फॉरेस्ट फॉल्स जोन ऑफ टेंशन आई सेड दैट वहां पर वाइडर है तो दे डू नॉट हैव एन टेंशन यस आर नॉट
जहां पे देर इज एन हाई चांस फेवरेबल ग्रोथ है तो बोलेगा मैं ग्रो करूं विच स्पेसिस पर्टिकुलर स्पेसिस नो मैं ग्रो कर रहा हूं दिस स्पेसिस सेड दैट आई एम गोइंग न्यू जीन इज गोइंग टू कम. मेरी बात समझ रहे हैं? इट्स एन न्यू जेनेटिक स्पेसिस स्टार्टेड सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट. यस आर नॉट इवोल्यूशन. इट इज एन अ काइंड ऑफ इवोल्यूशन ऑफ न्यू स्पेसिस इन दिस जोन ऑफ टेंशन. क्यों होगा टेंशन? जहां पे ज्यादा चांस होंगे सबको. यस आर नॉट इंडिया में देर इज एन गुड चांस टू वर्ड 1000 सीट्स आर देयर फॉर द सिविल सर्विसेज. मोर जोन ऑफ टेंशन. यदि यहां पे 100 होता तो पहले ही बोल देते रहने दो यार, तैयारी क्या करनी है, जो जो बड़े तेज है वही लग तैयारी करेंगे. यस, मेरी बात समझ में आ रही है? सो आई सेड सो इकोटोन जो हम लोग एक टैगा देख रहे हैं एंड वन आई सेड दैट टुंड्रा. यहां पे वेजिटेशन कम है स्पेसिस एंड टैगा इज आल्सो लेस स्पेसिस. इसके बीच में पहले ही देर विल बी नो व्हाट इकोटोन विल बी वाइडर एंड इनके बीच में ग्रो करने के लिए दे विल टेक एन व्हाट लेस एफर्ट टू. जहां पे मोर वेजिटेशन विल ट्राई टू कम देर विल बी इन अ कमिंग ऑफ व्हाट न्यू स्पेसिस दैट इज नॉन एज स्पेसिएशन. एंड वहां पे फाइट ज्यादा होगा ना द जोन ऑफ टेंशन वेयर विल बी देयर वेयर देर इज इन अ फेवरेबल कंडीशन. सो बिटवीन एवरग्रीन फॉरेस्ट एंड ट्रॉपिकल फॉरेस्ट विल फेल गिव व्हाट गिव मोर टेंशन. अंडरस्टूड? और जिसको एज लेना है वो एज ले ले. अंडरस्टूड? सो दिस इज द प्रोसेस ऑफ इवोल्यूशन. ये है इवोल्यूशन का प्रोसेस एंड दिस इज द वे प्राइमरी एंड धीरे धीरे ओवर द पीरियड प्राइमरी टू गोज टू सेकेंडरी. सो विच वन वी हैव सीन टेल मी व्हाट वी हैव सीन. यस टेल मी इकोटोन एंड इकोटोन में व्हाट विच आर द टू फंक्शंस वी हैव सीन टेल मी. जोन ऑफ टेंशन एंड सो इकोलॉजिकल सक्सेशन. व्हाट इज इकोलॉजिकल सक्सेशन? आई सेड दैट